हमारे भारत देश में, हमारे महान भारत देश में एक समस्या है, समस्या नहीं, एक बहुत बड़ी समस्या है। अगर आपके घर में कोई बीमार होता है, किसी को बुखार आता है या फिर किसी को खांसी आती है, तो आप क्या करते हो? आप सीधा कुछ चंद पैसे बचाने के चक्कर में मेडिकल चले जाते हो, पैरासिटामोल ले लेते हो, कफ सिरप ले लेते हो। और ये जो हादसा हुआ है ना एमपी में, ये बस इसी के कारण हुआ है। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी काम करना, कोई भी मेडिसिन देना बहुत गलत बात है और ये हमने नहीं करना चाहिए। अब वर्ल्ड वाइड डॉक्टर्स के अनुसार जितने सारे इन्फेंट्स है या टॉडलर्स है, मतलब जिन भी बच्चों की उम्र 4 साल की नीचे की है, उनको ये दवा नहीं लेनी चाहिए। अमेरिका में तो सारे डॉक्टर्स, अगर कोई बच्चा 4 साल से नीचे उम्र का है तो उसको ये दवा कभी भी नहीं देते। लेकिन भारत में अगर बच्चा 2 साल के नीचे का है तो उसको ये दवा नहीं देते। लेकिन जो भी बच्चे 2 साल और 4 साल के बीच में है, उनको डॉक्टर्स के स्ट्रिक्ट सुपरविजन में रख के बहुत थोड़ी मात्रा में ये प्रिस्क्राइब की जाती है।